दोस्तों अगर आप गांव से हो तो इस कीड़े को आपने कभी देखा होगा। इस कीड़े का नाम है भीम कीड़ा। देखिए एक लाल कलर में आता है ये कीड़ा और एक सोनेरी कलर में। तो देखिए मैं इसको अब छोड़ता हूँ। इसका आवाज़ सेम हेलीकॉप्टर के जैसा आता है दोस्तों। देखिए उड़ेगा जब देखना। देखिए उड़ने की तैयारी कर रहा है लेकिन नीचे गिर रहा है दोस्तों। देखिए देखिए गया गया गया। तो दोस्तों देखा आपने इसका हेलीकॉप्टर की आवाज़ के जैसा आता है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करके बताना कि आपने देखा है इस कीड़े को या नहीं। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया, धन्यवाद, बाय बाय।